الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله تعالى حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء فنبي الله حي يرزق صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اے اشرف زمانہ زمانی مدد نما درہائے بسترازِ کلید کرم کشا سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئی ماں ماشاءاللہ آج سگڑی کے تمام زندہ مسلمانوں نے دائر حبیب کانفرنس کے نام سے جو اتنا بڑا پروگرام صدائے حبیب کانفرنس کے نام سے جو اتنا بڑا جلسہ اتنا بڑا پروگرام انہوں نے منعقد کیا قابل تعریف ہے آپ یقیناً رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص مدد ہے آپ کے ساتھ حضور مجاہد ملت کا خاص فیضان ہے آپ کے ساتھ اسی لیے اتنا بڑا جلسہ آپ نے منعقد کیا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیوز و برکات سے مستفیض فرمائے تھوڑی دیر کے لیے فقیر کلیم اشرف نمانی حاضر ہوا ہے انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا آج کا خصوصی پروگرام خصوصی خطاب عالم معانی و بیان پاسبان مسلک اعلی حضرت محافظ ناموس رسالت حضرت علامہ مفتی سلمان ازہری صاحب قبلہ کا ہے اللہ رب العزت حضرت کے درجات کو بلند فرمائے ہر قسم کی آفات و بلیات سے حضرت کی حفاظت فرمائے تمام حاسدین سے اللہ رب العزت حضرت کی حفاظت فرمائے حضرات ایک شعر آپ سماعت کر لیں ایک شاعر کہتا ہے کہ درے مجاہد پہ درے حبیب پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو یہاں حضور مجاہد ملت کے سبھی دیوانے ہیں اور یقیناً یہ اڑیسہ کی دھرتی کا پروگرام ہے یہاں کے بچہ بچہ پر حضور مجاہد ملت کا فیضان ہے یہاں کے بچہ بچہ پر ہر بستی پر حضور حبیب ملت کا فیضان ہے تو آپ سب یہاں پر بیٹھے ہیں اپنی مکمل بیداری کا ثبوت دیں اور انشاءاللہ تعالی آپ یہاں پر حضور مجاہد ملت کو یاد کریں گے آپ کو فیضان حضور مجاہد ملت کی بارگاہ سے ضرور ملے گا شاعر کہتا ہے کہ درے حبیب پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو درے حبیب پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو کام آئے گا سرے حشر یہ غلاموں کو کہ حبیبی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو کام آئے گا سرے حشر یہ غلاموں کو کہ حبیبی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو حضرات ایک بات میں بتا دوں آج اڑیسہ میں جگہ جگہ پر تبلیغی جماعتوں نے اجتماع بڑے بڑے اجتماع کرانے کی ایک آندھی چلائی ہے اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ جو اڑیسہ کے بھولے بھالے سنی مسلمان ہیں ان کے دل سے ہم مدینہ نکال دیں گے ان کے دل سے ہم مجاہد ملت کی چاہت کو نکال دیں گے ان کے دل سے ہم حبیب ملت کی الفت کو نکال کر ان کے دل پہ ہم اپنی حکومت کریں گے ان کے ایمان کا سودا کر لیں گے اپنی تعداد کو دکھا کر ہم ان پہ قابض ہو جائیں گے لیکن اللہ کی ذات کی قسم جب میں بستی بستی میں گیا گاؤں گاؤں گیا قریا قریا گیا میں نے دیکھا کہ ہر گاؤں میں حبیب ملت کے مرید نظر آ رہے ہیں ہر گاؤں میں مجاہد ملت کے چاہنے والے نظر آ رہے ہیں جب میں نے چاروں طرف گھوم لیا تو میں نے دیکھ لیا سمجھ لیا
और मेरे दिल ने कहा ऐ तबलीगियों, तुम चाहे जितने बड़े इज्तिमा कर लो, खुदाए पाक की कसम मेरे मुजाहिदे मिल्लत का नाम तुम यहाँ के लोगों के दिल से नहीं निकाल सकते, इसलिए कि इनके दिल पे मुजाहिदे मिल्लत की मुहर लग चुकी है। क्या कहने, जिंदाबाद। अच्छा है, मिल्लत इश्क मोहब्बत। क्या कहने, ताजू शरिया, ताजू शरिया। ऐ तबलीगियों, तुम चाहे जड़े जितने बड़े इज्तिमा कर लो, तुम यहाँ पर हावी नहीं हो सकते, इसलिए कि यहाँ की बस्ती बस्ती पर मुजाहिदे मिल्लत का फैदान है, हबीबे मिल्लत की मेहनत है। गांव गांव जाकर हबीबे मिल्लत ने जो आला हजरत का परचम गाड़ा है, उसे तुम नहीं हिला सकते, इसलिए कि मुजाहिदे मिल्लत ने हबीबे मिल्लत को ऐसा खड़ा किया है उखाड़ने वाला पैदा ही नहीं हुआ। अच्छा है, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। तमाम दुश्मनान ये चाहते हैं कि हबीबे मिल्लत का नाम छोटा हो जाए, वो थक जाए, हार जाए, बस्ती बस्ती ना जाए, वो थक जाए, लेकिन अल्लाह की कसम जहाँ जहाँ जाओ देखो ऑल इंडिया तबलीगी सीरत का प्रोग्राम हो रहा है। ये प्रोग्राम कौन करा रहा है, इस प्रोग्राम की सरपरस्ती कौन कर रहे, हबीबे मिल्लत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। गांव गांव में जो मस्जिदें आबाद है, गांव गांव जो मदारी चल रहे हैं, ये किसका फैदान है, ये मुजाहिदे मिल्लत का फैदान है। मुजाहिदे मिल्लत ने हबीबे मिल्लत को खड़ा करके ये बता दिया है, अरे तुम लाख कोशिश कर लो मगर ये उड़ीसा मुजाहिद का था, मुजाहिद का है, मुजाहिद का डंका बरसाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सदाए हबीब कॉन्फ्रेंस, फैजाने सरकार, मुजाहिदे मिल्लत। एक बात, आज का जो उन्वान है, चूंकि मुझे ज्यादा देर में नहीं बोलना है, मैं अपने तमाम आने वाले उलमा की इज्जत करता हूं, ज्यादा वक्त उन्हीं को मिलेगा, मैं थोड़ी देर के लिए आया हूं। असल मौजू है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में जिंदा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। करबला में सरकार इमाम हुसैन जिंदा है। बगदाद में गौसे आजम जिंदा हैं। बरेली में सरकार आला हजरत जिंदा हैं। हुजूर ताजू शरिया जिंदा हैं। बहराइच में सईदी सालार जिंदा हैं। देवा में वारिसे पाक जिंदा हैं। कछौछा में मखदूमे सिन्नार जिंदा हैं। और थाम नगर में मुजाहिदे मिल्लत जिंदा है। ये किसका ऐलान है? जब ऐसे ऐसे शेर गांव गांव में पाए जाएंगे तो कोई वहां भी घुसेगा? नहीं ना, इसलिए कि इनके ईमान को कोई खरीदना चाहे तो लाख कोशिश के बावजूद इस जवान के अकीदे को कोई इसलिए नहीं खरीद सकता, इस नौजवान के अकीदा, इसका ईमान मुजाहिदे मिल्लत के नाम बिक चुका है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कि आज गुलजारे हबीबी में बाहर आई है, आज गुलजारे हबीबी में बाहर आई है, फूल तो फूल रातों पे निखार आई है, उनको मुर्दा न कहो ऐसे दियो गुमराई है, ऐसे सुन्नत के मुजाहिद नहीं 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 नहीं। हजरत, चूंकि तकरीर मुख्तसर है, इसलिए एक हदीस शरीफ आपको सुनाना चाहता हूँ, अगर आप हजरत बेदार हैं तो एक बार लहक कर
समझदार हैं, समझ जल्दी समझ जाएंगे। अच्छा ये बताइए आपके गांव में कब्रिस्तान है कि नहीं? जब मुर्दे को कब्र में लिटा दिया जाता है और जब मिट्टी चढ़ा दी जाती है और दफन करने के बाद जब दफन करने वाले लोग जब वहां से वापस पलटते हैं, जब अपने घरों की तरफ जाते हैं, तो मेरे नबी की हदीस मेरे आका फरमाते हैं, मेरे मुस्तफा फरमाते हैं कि वो मुर्दा जो कब्र में लेटा है वो जाने वालों की जूतियों की आवाज सुनता है। अब कलीम अशरफ नौमानी को कह दिया जाए, एक कब्रिस्तान में जो मुर्दा लेटा है वो अंधा भी है, वो बहरा भी है, वो लूला भी है, वो शराबी भी है, वो जुआरी भी है, मगर उसके सुनने की सलाहियत इतनी है कि वो जाने वालों की जूती की आवाज सुनता है। तो जब एक आम मुर्दे की समाज का आलम है तो मुजाहिदे मिल्लत कितना सुनते होंगे, आला हजरत कितना सुनते होंगे, मेरे नबी कितने सुनते होंगे। पर इन्हीं के ताजदार कहते हैं दूर और नजदीक के सुनने वाले वो कान काने लाले करामत मिला को जला। एक आखिरी हदीस सुनाकर मैं अपनी बात खत्म करूंगा। आखिरी हदीस शरीफ, एक आखिरी हदीस है, दो मिनट की सुना देता हूं, फिर इंशाल्लाह मैं बैठ जाऊंगा। आप बेदार हैं ना? बेदार हैं? अगर बेदार है तो एक बार मोहब्बत से बोली सुभान अल्लाह। लोग कहते हैं कि जाकर दुआ मत करो, ये सुनते नहीं है। अरे मियां सिर्फ सुनते ही नहीं है, सुनते भी हैं और दुआ करने वाले को नवाजते भी है। हदीस शरीफ सुन ले आप, ये हदीस शरीफ अल मुनसफ में है, बहुत मशहूर हदीस सुना रहा हूं, इंशाल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा। एक बार अल्लाह कर मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह और माँ बाप के नाम से बोले सुभान अल्लाह। हदीस पाक ये है, अन मालिक दारी रदियल्लाहु ताला अन्हु काला साबन नासकहतुं फी जमन उमर अबन खताब रदियल्लाहु ताला नो फजा रजन व बिलाल इब्न हारिस मजनी सहाबी इला कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फقال या रसूलल्लाह इस्तस्किल्लाह लियुम्मतिक फइनहुम कद हलकु फातन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी मनामी فقال या अय्युह रजुल ईति उमर फकर सलाम वाखबिरहुम अन्नहुम सयुस्कौन सुभानल्लाह। तर्जमा यह है कि हजरत उमर के जमाने में कहत पड़ गई, बारिश नहीं हो रही, सूखा पड़ गया। तब सहाबी रसूल इकट्ठा हुए, कहा जब मेरे नबी के जमाने में बारिश नहीं होती थी हम लोग अपने नबी के पास जाते, मेरे नबी से कहते आका दुआ फरमाते, अल्लाह पानी बरसा देता था, लेकिन आज नबी बजाहिर नहीं है, तुम कहां जाएं। उसी महफिल में एक सहाबी रसूल बैठे थे जिनका नाम था हजरत बिलाल बिन हारिस मुजन्नी सहाबी। वो महफिल से निकले, गए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र पाक पर, मेरे नबी के रोजे के पास गए, मेरे नबी के कब्र पे गए और कब्र पाक को पकड़कर लिपट गए। अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह इस्तस्किल्लाह लि उम्मती का फइन्नहुम कद हलकु, या रसूलल्लाह अल्लाह से पानी दिलवाई, आपकी उम्मत हलाक हो रही है, आपकी उम्मत तबाह हो रही है। वो मेरे नबी से पानी मांग रहे हैं, वो दुआ कर ही रहे हैं कि उनकी आंख लग गई, उन्हें नींद आ गई, उन्हें नींद आनी थी। ख्वाब में मेरे मुस्तफा तशरीफ ले आए, मेरे आका फरमाते हैं बिलाल रो मत, उठ जा, जाओ
उमर से मेरा सलाम कहना और जा बता दे, खुशखबरी सुना दे कि अल्लाह पानी बरसाने वाला है। उनकी आंख खुल गई, हजरत उमर के पास गई, कहा उमर आपको मेरे नबी ने सलाम फरमाया है, मेरे नबी ने सलाम भेजा है। हजरत उमर ने जवाब दिया, हजरत उमर कहते मेरे भाई बिलाल जब मेरे नबी ने बशारत दे दी है तो बारिश होगी, धूप भी पतली हो गई, अचानक बारिश शुरू हो गई। इतनी बारिश हुई कि मदीना वाले पहले पानी के लिए परेशान थे मगर अब पानी से परेशान है। अब कलीमा शफनामानी को कहने दिया जाए कि जब मेरे नबी ने ख्वाब में बता दिया बारिश हो गई, मेरे नबी ने बारिश फरमा दिया, खुदा ने बारिश कर दिया। अब एक बात बताएं, जब मेरे नबी के आस्ताने पर हजरत बिलाल ने जाकर दुआ किया, हजरत बिलाल ने पानी मांगा, तो अगर हम गुलामाने मुजाहिदे मिल्लत धामनगर मुजाहिदे मिल्लत से मांगे तो इसमें कहां शिर्क हुआ, इसमें कहां गुनाह हुआ। अरे मिल्लत के नौजवानों, शायर कहता है नामे नबी से दिलों को सुरूर मिलता है, निगाहे फिक्र को ताजा शोर मिलता है। नसीब कैसा भी हो नामे मोहम्मद लेकर खुदा से जो भी मांगो जरूर मिलता है। आखिरी जुमला है, तकलीफ खत्म हो गई, आखिरी जुमला। अच्छा बताइए, यहां पर जानते हैं जो सुन्नियत का, सुन्नियों का आप जो लोग हैं सुन्नी ना, अल्हम्दुलिल्लाह आपके चेहरे पर जो निखार है, लाख कोशिशों के बावजूद आपको कोई बहका ना सका, इसमें किसकी देना है? आला हजरत सरकार का फैजान, मुजाहिदे मिल्लत का करम और हबीबे मिल्लत की मेहनत। जो लोग हम अपने उलमा से गुजारिश करते हैं, एक प्लानिंग के तहत गांव गांव में जिस तरह से आपने प्रोग्राम सजाया है, प्रोग्राम करिए जितने लोग मुरीद नहीं है उन्हें हुजूर हबीब मिल्लत के दामन से मुसल्लि करिए। इंशाअल्लाह ताला कोई लाख कोशिश करेगा मगर मुजाहिद मिल्लत का मुरीद उनका दीवाना कभी भटक नहीं सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम लोगों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बयान में कोई लग्जिश कता अल्लाह इसे माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह, वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।